आज इसने सुसु कर दिया घर में, इसलिए इसकी डांट चल रही है। आज ट्रेनिंग चल रही है थोड़ी सी कि घर में क्यों करी। एक्सप्रेशन देखना भी। सुसु करी थी ना घर में, सुसु की थी ना। चलो पापा को पुच्ची कर दो, फिर पापा कुछ नहीं कहेंगे। किसी कर दो पापा को, हैंड पे कर दो, पुच्ची कर दो। हाँ वेरी गुड बॉय।